हेलो दोस्तों, आज जानते हैं XUV500 के बारे में। इसमें प्रॉब्लम क्या है। जैसे चलते हैं हम, इसमें जो है कि इसकी जो फ़ैन बेल्ट और एडजस्टर है वो आवाज़ कर रहा है। देखो हम आपको दिखाते भी हैं किस तरह की आवाज़ है इसमें, नॉइज़। तो दोस्तों इसमें जो है नॉइज़ है फ़ैन बेल्ट और एडजस्टर की है। फिर भी हम इसकी बेल्ट निकाल के चेक करते हैं, इसमें कोई बेरिंग या कोई और चीज़ तो नहीं ख़राब है। ठीक है, बाकी आपको बताते रहेंगे हम। दोस्तों इसकी जो बेल्ट है वो हमने निकाल ली, ठीक है। उसके बाद मैं चाहूँगा आप इसका फाउंडेशन खोल लें, इंजन माउंटिंग। यहाँ से क्या है, ये धीरे से आराम से खुल जाएगा, ठीक है। बाकी इसमें दिखाता हूँ मैं आपको। देखिए ये इसकी पुरानी बेल्ट है जो हमने इसकी निकाली, ये बिल्कुल जो है सूख गई। क्या होता है, ये जो एडजस्टर का जो काम है, इसका एडजस्टर का काम ये है कि बेल्ट को टाइट करके रखना, ठीक है। ये इसका है, बेल्ट को एडजस्टमेंट देता है बेल्ट। क्या होता है, इसकी जब पकड़ और प्रेस कम हो जाता है इसका, तो इस वजह से बेल्ट आवाज़ करने लगती है, लूज़ पड़ जाती है। लूज़ होने पे ही आवाज़ आती है इसकी, ठीक है। तो उसमें डालेंगे बेल्ट और एडजस्टर नया। उसके बाद देखते हैं इसको, गाड़ी को स्टार्ट करके। ये हमने जेन्युइन पार्ट मंगाया XUV500 महिंद्रा का, ठीक है। डाल के और फिर बताएंगे इसके बारे में हम आपको। इसकी फ़िटिंग की लोकेशन ये है, ठीक है। थोड़ा सा इसको पुछाने में थोड़ा सा ये इसकी लोकेशन है। इसमें एक 8 नंबर की एलन की वाला बोल्ट होता है, ठीक है। दोस्तों हमने इसका कर दिया एडजस्टर चेंज और लगा दी इसकी बेल्ट, ठीक है। करते हैं इसको कंप्लीट, फाउंडेशन वगैरह लगाते हैं इसका, और उसके बाद देखते हैं फिर। हो चुकी है हमारी XUV500 कंप्लीट। देखते हैं इसमें, ये हमारी गाड़ी स्टार्ट है, ठीक है। इसमें कोई आवाज़ नहीं है। अक्सर कर किसी भी गाड़ी में कभी भी कोई भी इस तरह की साउंड आए बेल्ट से, तो उसकी बेल्ट और एडजस्टर दोनों को ही चेंज कर दे, ताकि कोई भी आवाज़ ना रहे। रेस दियो भाई जाके। रेस दो, ठीक है। जो कि आवाज़ ख़त्म होने के लिए हमें गाड़ी में करनी चाहिए, ठीक है। गाड़ी की बेल्ट टूट जाए, इससे काफ़ी प्रॉब्लम और हीटिंग में भी दिक्कत आ सकती है। आपका ऑल्टरनेटर नहीं काम करेगा, बेल्ट नहीं काम करेगी, ठीक है। वाटर पंप नहीं काम करने का। तो हमें इसको टाइम टू टाइम सर्विस के अकॉर्डिंग चेंज करानी चाहिए, बेल्ट और एडजस्टर, ठीक है। एडजस्टर का काम है इसमें बेल्ट को खींच के चलाना, ठीक है। यही चीज़ है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, कुछ नया लेके आएगा आपके लिए, ठीक है। मिलते हैं, ओके, थैंक यू।